भगवान, दिन भर की भागदौड़ में मैं तो गैस बुकिंग कराना ही भूल गई और घर के दोनों सिलेंडर भी खाली है। काश कोई ऐसा होता जो मुझे गैस बुकिंग की याद दिलाता। बहू, हाजिर है आपके लिए स्वामिनी मार्केटिंग का स्वामिनी गैस टॉकिंग अलार्म सिस्टम। भारत में पहली बार। अब ना होगी किचन की गैस समाप्त, ना होगी परेशानी। थैंक यू स्वामिनी मार्केटिंग।